रोजाना के मामूल के मुताबिक सबसे पहले पानी और दाना लेकर छत पर परिंदों की तरफ चला गया। पानी वाले बर्तन में ठंडा और ताज़ा पानी डाला और दाना भी डालकर केज का दरवाजा खोल दिया और सब पिजन्स बाहर आ गए। लेकिन गर्मी की वजह से ये भूखे कम और प्यासे ज्यादा थे। उसके बाद मैंने चूजों के लिए जिंदा खुराक यानी कीड़े बनाने थे, तो उसके लिए मैं खल और चोकर ले आया और खल को भिगोकर 2 से 3 घंटे के लिए रख दिया ताकि नरम हो जाए। फिर एक खुला सा बर्तन ले लिया जिसमें सारा प्रोसेस करना था। उसके बाद भिगोई हुई खल उस बर्तन में डालकर उस पर चोकर भी डाल दिया। फिर उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद उस पर हल्का हल्का पानी डाल के किसी ऐसी जगह पे रख दिया जहां मुर्गे ना पहुंच सके। तो इंशाल्लाह इसमें 3 से 4 दिन तक मुर्गों और चूजों के लिए बेहतरीन और मुफीद खुराक बन जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही था। मजीद ब्लॉग्स के लिए फॉलो कर लो।